जो लोग छोटा शुरू करने से डरते हैं अक्सर वो सारी जिंदगी शुरू ही नहीं कर पाते। याद रखना, छोटा आगाज शर्मिंदगी नहीं बल्कि आपकी कामयाबी का पहला कदम होता है। आज आप एक कदम उठाएं, कल यही आपकी जिंदगी के लिए सफर बन जाएगा। एक बात हमेशा याद रखना, 0 से 1 तक जाना 1 से 100 तक जाने से ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि कुछ छोटा ही कर लेना कुछ ना करने से बहुत बेहतर होता है। लिहाजा आज ही शुरू करें। मैं ये बात हमेशा कहता हूँ कि आज का दिन ही बेहतरीन दिन है, वो कल कभी नहीं आएगा जिस कल को हम कहते हैं कि हम कल काम करेंगे। बाय द वे, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाली मजीद ऐसे की वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें।